डियर स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? कैसे हैं आप लोग? आई होप ऑल ऑफ यू आर इन गुड हेल्थ। वेलकम बैक टू माई चैनल एल्प्स अकेडमी। देखिए, आज हमें जो है वोवेल ई के वर्ड्स के सेंटेंसेस हमें पढ़ने हैं। हमारा वोवेल ई का साउंड अभी स्टार्ट है। लास्ट क्लिप में हमने आपको बताया था कि कुछ वर्ड्स ई से स्टार्ट होते हैं, उसमें कहीं ए का साउंड आता है, कहीं पे ई का साउंड आता है। अब हम इसके सेंटेंसेस बता रहे हैं प्रैक्टिस के लिए। विदाउट वेस्टिंग टाइम नाउ वी स्टार्ट चैप्टर। देखिए, वोवेल ई के सेंटेंसेस, इसमें हमने शॉर्ट साउंड और लॉन्ग साउंड के वर्ड यूज़ करे हैं ताकि हम पढ़ने में हमें आसानी हो, प्रैक्टिस हमारी अच्छी हो जाए। वर्ड्स तो बहुत सारे बन जाएंगे सेंटेंसेस, एक प्रैक्टिस के लिए है, जैसे हमने वोवेल ए के कराए थे। देखिए, एन एग, ये हमारा शॉर्ट साउंड है ई का। एग, एन एग, एक अंडा। अ फैट हैन, ये शॉर्ट साउंड हो गया हमारा ई का, ठीक है। ही, एच ई, ही। हैज़ क्लीन टीथ, ये क्लीन ई और ए, ये हमारा लॉन्ग साउंड है। क्लीन, ये हमारा लॉन्ग साउंड है। टीथ। शी कैन ईट केक, ये हमारा ईट, ये हमारा लॉन्ग साउंड है ई का। ई और ए आता है तो ई की आवाज आती है। कुछ वर्ड अलग होते हैं, ई ए आने के बाद आवाज नहीं होती, शॉर्ट साउंड रहता है, आपको मैंने बताए भी थे वो, ठीक है। दे हैव, दे शॉर्ट साउंड हो गया। दे हैव 3, ये आ गया डबल ई, 3 एप्पल्स। वी हैव फ्रेश, ये हमारे दो कॉन्सोनेंट्स हैं, ठीक है। तो आर जो है हमारा, ये ई का साउंड आर में आ गया, एफ को फी, फ्रेश ब्रेड। देखिए ब्रेड, ये आ गया ई ए का साउंड जो शॉर्ट है। वी हैव फ्रेश ब्रेड। दैट, ए का साउंड। दैट हैन, ये ई शॉर्ट साउंड छोटा ए का। दैट हैन हैज रेड बीक, ठीक है। मामा कैन बीट मी, ये हमारा लॉन्ग साउंड। हकीम, लॉन्ग साउंड। ब्रीड्स, लॉन्ग साउंड। हकीम ब्रीड्स अ चाइल्ड, पालना, हकीम एक बच्चे को पालता है। अभी हम सेंटेंस बनाना नहीं सिखा रहे हैं, साउंड बताना है। दैट कैट, ए और ई के हमने यूज करे हैं इसके अंदर वर्ड्स। दैट कैट हैज शार्प टीथ, लॉन्ग साउंड। दीज मैन, एम ई एन मैन, ज्यादा आदमी। दीज मैन हैव चीप, लॉन्ग साउंड, चीप बैग्स, ठीक है। अब आगे चलते हैं। देखिए, ए लिटिल लेट, शॉर्ट साउंड। लेट मी टेक रेस्ट, लेट मी टेक रेस्ट। लेट रहीम, ठीक है, रहीम ईट, ये लॉन्ग साउंड। पनीर, लेट रहीम ईट पनीर। लेट देम, शॉर्ट साउंड, डांस। लेट देम डांस। प्लीज, ई ए खींचेगा, बड़ी ई। प्लीज हेल्प मी। प्लीज लैंड देम थ्रेड। देखिए, डबल ई खींचेगा साउंड, शॉर्ट साउंड, और ई और ए यहां पर जो थ्रेड है वो एक्सेप्शन, मैंने आपको बताया था ना, कुछ वर्ड्स में रूल्स नहीं लगता हमारा। प्लीज टेक, लॉन्ग साउंड, यहां पर जो टेक जो है ना, टेक, ये ई जो है यहाँ ई साइलेंट है, जो ए के हमने वोवेल में आपको बताया था। प्लीज टेक 3 लॉन्ग साउंड। फ्रेश, शॉर्ट साउंड। ब्रेड, ये देखिए ब्रेड आ गया। प्लीज टेक 3 फ्रेश ब्रेड। टेक अ सीट, लॉन्ग साउंड। हैव दीज लीव्स, ये लॉन्ग साउंड। सी दैट ग्रीन ट्री, सी दैट ग्रीन ट्री। मीट मी अगेन। इसमें मोस्टली हमने वो वोवेल्स, दो जो वोवेल्स हम आपको पढ़ाए हैं, ए और ई, उन्हीं के वर्ड्स और वो जो हमने साउंड पढ़ाए हैं, कोशिश रही है बस वही हमने साउंड इसमें यूज करे हैं। देखिए, इसे अगेन, ए आई का साउंड हमने आपको पढ़ाया था, आई थिंक समझ में आ गया होगा। ये प्रैक्टिस के लिए है। अब हमारा जो नेक्स्ट वोवेल है वो आई है। नेक्स्ट क्लिप में हम आई वोवेल स्टार्ट करेंगे। आई के कौन कौन से साउंड होते हैं, ये साउंड इसलिए कराए जा रहे हैं ताकि हमें पढ़ने में आसानी हो। हमारी कोशिश यही है कि शॉर्ट क्लिप के अंदर हम ज़्यादा से ज़्यादा आपको जो है, जो उसका बेस है, वो ज़्यादा नॉलेज आपको दें। ओके, नाउ इट हैज़ बीन क्लियर। और हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें बताएं, हमें कमेंट करें। इसके अलावा हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस बेल आइकन। ओके, थैंक यू।